इंडिया की 140 करोड़ की जो आबादी है उसमें से करीबन 50% मर्दों को रात को खराटे लेने की आदत की वजह से उनके फैमिली मेंबर्स, उनके पार्टनर्स बहुत ही ज्यादा परेशान हो चुके हैं। ये जो स्नोरिंग की दिक्कत है वो महिलाओं में भी 30% तक पहुंच चुकी है। ऐसी कंडीशन में आप इस्तेमाल कर सकते हो स्नोरिंग बिगॉन ऑयल फ्रॉम द हाउस ऑफ सुयास आयुर्वेदा। स्नोरिंग बिगॉन ऑयल इज अ थेरापेटिक ब्लेंड ऑफ एसेंशियल ऑयल लाइक यूकेलिप्टस ऑयल, पेपरमिंट ऑयल एंड थाइम ऑयल। यूकेलिप्टस ऑयल जो है वो आपके कोल्ड एवं एलर्जिक रिएक्शन की वजह से जो आपको स्नोरिंग हो रहा है उसको कम कर देता है। पेपरमिंट ऑयल जो है वो आपकी नेजल एयरवेज को ओपन कर देता है। थाइम ऑयल जो है वो आपके स्नोरिंग को धीरे धीरे रिड्यूस करता है और जड़ से खत्म करने में हेल्प करता है। स्नोरिंग बिगॉन ऑयल को आप अपने जो थ्रोट रहता है वहां पे, आपका जो नोज है वहां पे, हम चेस्ट पे रगड़ सकते हो। रात को सोने से पहले इस तरीके से अपने हाथों पे लेकर इनहेल करना है। हफ्ते में 2 से 3 बार अगर आप इसका इस्तेमाल करते हो तो आपकी स्नोरिंग जो है वो कम हो जाएगी। साथ ही आपके जो गले के थ्रोट के मसल्स रहते हैं उसमें रिलैक्सेशन होगा और आपकी जो ओवरऑल स्लीप एवं हेल्थ क्वालिटी है वो इंप्रूव हो जाएगी। स्क्रीन के ऊपर जो आपको नंबर दिया गया है वहां पे आप ऑर्डर कर सकते हो। इसमें कोई भी टाइप के केमिकल्स मिलाए नहीं गए, ये सिर्फ और सिर्फ एसेंशियल ऑयल से बना है, इसके लिए हार्मफुल नहीं है। बेहतरीन ऑफर जानने के लिए आप अभी ऑर्डर कीजिए। नमस्कार।